Hello, my dear kids. Welcome back. I am Vandana and we are learning science of class 4. And here is a book, children. Science Park by Brain Root series. Today we are going to start with chapter number 9 and the name is Animals and Their Young Ones. So yes, we are going to learn about different animals and their young ones. So these are the topics that we are going to cover here. We are going to learn about animals that give birth to young ones and animals that lay eggs. So in dono ke bare mein hum yahan pe padhne wale hain. Let's start with the warm up. Reproduction is a process by which new living being resembling the parent are produced. So reproduction kya hai? Ye ek aisa process hai jisme kya hota hai, apne parents ki tarah hi jo young ones hain wo paida hote hain. तो आप देख सकते हो मदर विथ हर बेबी, हैन विथ हर चिक, फ्रॉग विथ हर टैडपोल, स्नेक विथ हर हैचलिंग्स एंड लायन विथ हर कब. सो नाउ यू हैव टू आंसर दिस क्वेश्चंस. डू ऑल द यंग एनिमल्स रिजेंबल देयर पेरेंट्स? क्या जितने भी यंग एनिमल्स होते हैं वो अपने पेरेंट्स की तरह दिखते हैं? येस और नो, राइट इट हियर. डू दे हैव द सेम बॉडी पार्ट एज अ पेरेंट्स? क्या उनके पास भी वही बॉडी पार्ट्स होते हैं जो उनके पेरेंट्स के पास होते हैं? राइट इट डाउन. And are they the same size of the parents? क्या वो अपने parents के size के होते हैं? So write down the answers here. Animals can be grouped into those that give birth to their offspring and those that lay egg. तो animals को दो categories में divide किया जा सकता है. एक जो क्या करते हैं, give birth means अपने offspring को वो birth देते हैं, पैदा करते हैं, और जो दूसरे होते हैं वो अंडे देते हैं. That eventually hatch into offspring. For example, human being, cow, buffalo, cat, etc. give birth to their young ones. ये जो animals हैं ये अपने young ones को पैदा करते हैं. But bird हो गए, fish हो गए, frog, hen, etc. ये क्या करते हैं? ये eggs को ले करते हैं and जिसमें से बाद में इनके young ones निकलते हैं. Animals that give birth to young ones. अब हम ऐसे animals के बारे में पढ़ेंगे जो अपने young ones को birth देते हैं. So animals that give birth to fully formed young ones are called mammals. ऐसे animals को mammals कहा जाता है जो अपने जैसे young ones को पैदा करते हैं. Dolphin, horse, deer, whale, hippopotamus and bear are some mammals. ये कुछ mammals हैं. The baby develops inside their mother's body. ये जो baby है in animals के वो क्या करते हैं, mother की body में develop होते हैं. It stays inside the mother body for several weeks and is then born. So ये जो baby है वो अपनी मम्मी के tummy में रहती है काफ़ी time तक, काफ़ी हफ्तों तक, और फिर ये पैदा होते हैं. The mother feeds the baby with her own milk and protects us until it learn to look after itself. तो ये जो mammals हैं वो क्या करते हैं, इनकी जो mother हैं वो अपने baby को अपने milk से feed करती हैं और ये अपने यंग वंस का ध्यान तब तक रखती हैं जब तक ये अपना ध्यान रखने लायक ना हो जाएं. Now children, do you know that animals that give birth to young babies are called viviparous? आपको पता है कि ये जो एनिमल्स हैं जो बर्थ देते हैं यंग बेबीज को, इन्हें viviparous कहते हैं. So mammals give birth to young ones. Babies grow big, strong and healthy with their mother's milk. ये जो बेबीज हैं ये ग्रो करते हैं, स्ट्रॉन्ग बिग हो जाते हैं, स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं, हेल्दी हो जाते हैं अपने मदर का मिल्क पी के. मैमल्स हैव द फॉलोइंग फीचर्स. अब कुछ फीचर्स होते हैं मैमल्स में, क्या हैं वो? दे हैव हाईली डेवलप्ड ब्रेन. इनका ब्रेन काफ़ी ज़्यादा डेवलप्ड होता है. दे बॉडीज आर कवर्ड विथ हेयर और फर टू कीप देम वार्म. इनकी जो बॉडी है वो हेयर या फिर फर से ढकी हुई होती है जो इनको वार्म रखती है. दे मेंटेन कॉन्स्टेंट बॉडी टेम्परेचर. ये अपने बॉडी के टेम्परेचर को कॉन्स्टेंटली मेंटेन रखते हैं डिस्पाइट चेंजिंग क्लाइमेटिक कंडीशन. भले क्लाइमेटिक कंडीशन कितना भी चेंज हो जाए, दैट्स वाई दे आर कॉल्ड वार्म ब्लडेड एनिमल्स. इसलिए इन्हें वार्म ब्लडेड एनिमल्स कहा जाता है. नाउ चिल्ड्रन, डू यू नो दैट बम्बल बी बैट इज वन ऑफ द स्मॉलेस्ट लिविंग एनिमल एंड द डक बिल प्लेटपस इज द मैमल दैट लेज एग. आपको पता चला कि एक मैमल भी है जो ले करता है एग, उसका नाम है डकबिल प्लैटिपस. और बम्बल बी बैट जो है वो सबसे छोटा लिविंग मैमल है. सो इजंट इट अमेजिंग.
Now mammals have four limbs. जो mammals हैं उनके चार limbs होते हैं. They make have two legs and two arms and four legs or a pair of flippers and fins. तो mammals के पास ये limbs होते हैं. किसी के पास दो पैर होते हैं, किसी के पास चार होते हैं, किसी के पास flippers होते हैं, किसी के पास fins होते हैं. Mammals look after the young ones properly. अपने young ones का, अपने छोटे बच्चों का बहुत ध्यान रखते हैं. They feed them with their milk. ये अपने milk से अपने बच्चों को feed करते हैं. And they clean them, keep them warm and protect them from enemies. ये इन्हें ठंडा, इन्हें जो है clean रखते हैं, इन्हें warm रखते हैं और इन्हें animals से या फिर enemies से बचाते हैं. और क्लाइमेटिक कंडीशन से भी बचाते हैं. मीन जैसे क्लाइमेटिक कंडीशन चेंज होता है, ये अपने एनिमल्स को प्रोटेक्ट रखते हैं. नेक्स्ट कम्स एनिमल्स दैट ले एग. अब हम पढ़ेंगे उन एनिमल्स के बारे में जो एग्स ले करते हैं. सो सेवरल एनिमल्स रिप्रोड्यूस बाय लेइंग एग्स. बहुत सारे एनिमल्स हैं जो क्या करते हैं, रिप्रोड्यूस करते हैं अंडे देकर. बर्ड, फिश, इंसेक्ट, फ्रॉग, स्नेक एंड क्रोकोडाइल आर सम एनिमल्स दैट ले एग. ये कुछ एनिमल्स हैं जो अंडे देते हैं. The eggs are kept in warm places or the parent animal sits on them. ये जो egg है इन्हें गर्म जगहों में रखा जाता है या फिर जो parent animal है वो क्या करता है, अपने अंडों पे बैठ जाता है उसे गर्मी देने के लिए. Once egg mature, जब ये egg mature हो जाते हैं, the young one hatch out. ये जो young ones हैं उन अंडों से बाहर आ जाते हैं. Now let's learn about birds. So birds lay egg. ये क्या करती हैं, egg को ले करती हैं. एग आर ऑफ डिफरेंट साइज एंड कलर. अब इनके जो अंडे होते हैं वो अलग अलग साइज और कलर के होते हैं. एन एग इज प्रोटेक्टेड ऑन द आउटसाइड बाई अ थिन शेल कॉल एग शेल. सो एग का जो बाहर का हिस्सा है, इस बाहर के हिस्से को हम कहते हैं शेल. इनसाइड द शेल इज अ वाइट जेली लाइक सब्सटेंस. अब शेल के अंदर आपको वाइट जली जैसा सब्सटेंस दिखाई देगा. And it is called albumen. इसे albumen कहते हैं. In the center of the albumen lies a yellow yolk. और इस albumen के बीच में आप देख सकते हो ये yellow color का yolk दिखाई देता है. The yolk contains food for the growing chick. ये yolk क्या करता है, food contain करता है उस बढ़ते हुए chick के लिए. And उस छोटे से chick को हम क्या कहते हैं, embryo. The embryo develops into the chick. और ये जो एम्ब्रियो दिख रहा है आपको यहाँ पे रेड कलर में, ये है वो एम्ब्रियो जो बड़ा होके चिक बन जाता है. एंड द पेरेंट बर्ड नीड्स टू सिट ऑन द एग फॉर सेवरल डेज. अब क्या होता है, पेरेंट बर्ड को इन एग्स पे कई दिनों तक बैठना होता है टू कीप देम वार्म, इन्हें गर्म करने के लिए. फॉर द एम्ब्रियो टू डेवलप इनटू अ चिक, जिसके बाद ये एम्ब्रियो चिक में डेवलप हो जाता है. Once fully developed, the chick breaks the egg shell and comes out. जब एक बार पूरी तरह से develop हो जाता है तो chick जो है egg shell को break करके बाहर निकल जाता है. And this is called hatching. इसे hatching कहा जाता है. Now here you can see the internal structure of an egg. अब यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे एक air cell बना होता है. ये air क्या है, ये इस embryo को मिलता है जिसमें ये सांस ले पाता है. सो ये आपको हर एग में मिलेगा. नाउ लाइक बर्ड्स मैमल्स ऑल्सो लुक आफ्टर देयर यंग वंस. दे प्रोटेक्ट देम, फीड देम एंड टीच देम टू फ्लाई. सो जैसे बर्ड्स हैं वैसे मैमल्स भी क्या करते हैं, अपने यंग वंस का ध्यान रखते हैं. वो उन्हें प्रोटेक्ट करते हैं, उन्हें खिलाते पिलाते हैं और उन्हें उड़ना सिखाते हैं. लाइफ साइकिल ऑफ एन एनिमल इंक्लूड्स ऑल स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट फ्रॉम एन एम्ब्रियो टू अ मैच्योर एडल्ट. सो आप देख सकते हो लाइफ साइकिल है यहाँ पे बर्ड की दी हुई. यहाँ पे पहले एक एग है. अब एग में से जब बर्ड कीप एग वार्म, बर्ड क्या कर रहे हैं, एग को वार्म कर रहे हैं ताकि उसमें से जो है चिक्स निकले. अब जो है एग को वार्म करने के बाद उसमें से चिक्स निकल आए हैं बाहर. अब ये चिक्स जो है बेबी बर्ड्स बन गए हैं. अभी बेबी बर्ड्स बड़े होकर एडल्ट बर्ड्स बन गए और फिर से ये एडल्ट बर्ड्स एग देते हैं. और ऐसे ही ये लाइफ साइकिल जो है चलता रहता है. नाउ लेट्स लर्न अबाउट फ्रॉग्स. सो फ्रॉग्स लाइक फिश नीड अ वाटर बॉडी इन देयर सराउंडिंग. सो ये जो फ्रॉग्स होते हैं इनको, ये फिश की तरह होते हैं, इनको भी अपने आसपास क्या चाहिए, वाटर बॉडी चाहिए. टू बी एबल टू रिप्रोड्यूस, रिप्रोड्यूस करने के लिए पानी में ही जाते हैं. एग्स आर
laid in a cluster called spawn. Eggs जो हैं काफ़ी ज़्यादा मात्रा में ये पैदा करते हैं, जिन्हें spawn कहा जाता है. आप देख सकते हैं spawn cluster of eggs, बहुत सारे eggs का group. Embryo develops into a tiny creature called tadpole. और अब ये जो embryo है ये जो है tadpole में convert हो जाता है. तो eggs जो है embryo बन गया और embryo जो है अब tadpole में convert हो गया है. It looks like fish. ये fish की तरह दिखाई देता है. And has a tail for swimming. और इसके पास एक tail होती है जिससे ये आसानी से swim करता है. As it grows, जब आप देख सकते हो जैसे ये tadpole grow हो रहा है, आप इसके जो है पैर निकल के आ रहे हैं बाहर. अब जो है पहले पीछे वाले पैर आते हैं, फिर आगे वाले पैर आते हैं, और ये टेल आप देख सकते हो धीरे धीरे टेल गायब हो जाती है. सो टैटपोल ग्रोज लिम्स, अब इसके लिम्स ग्रो हो गए और अब ये पीछे की टेल गायब हो गई. अब ये टैटपोल जो है अडल्ट फ्रॉग में कन्वर्ट हो गया है. सो एज द फ्रॉग ग्रोज इट डेवलप्स लिम्स विथ इट्स टेल स्लोली डिसअपियर्स. तो ये लिम्स डेवलप कर लेते हैं और टेल गायब होने लगती है. Now the young one comes out in the land and it starts looking like a frog. अब ये जो young one है पानी से बाहर आ जाता है और ये frog की तरह दिखना शुरू हो जाता है. Now the habit of children, do you know the habit of some animals to sit on their egg to keep eggs warm is called incubation. आपको पता है अपने eggs पे बैठते हैं ये जो animals, उन्हें warm रखने के लिए इस process को क्या कहते हैं, इसे incubation कहते हैं. Next, let's come to reptiles. Reptiles like lizard, turtle and snake lay their eggs on the ground. ये क्या करते हैं, eggs को ground में पैदा करते हैं. They do not sit on the eggs. ये अपने eggs पे नहीं बैठते. To keep them warm, the eggs are warmed by the heat of the sun. ये sun की heat में अपने egg को गर्म करते हैं. And they are not protected by their parents. और इनके parents इन eggs को बिल्कुल भी protect नहीं करते. Many of them are eaten by other animals. और इनमें से कई सारे eggs जो है दूसरे animals खा लेते हैं. अब आप देख सकते हो baby snake coming out from an egg. Baby snake जो है अपने egg में से बाहर निकल रहा है. Now insects, let's learn about insects. All insects hatch from egg. जितने भी insects हैं वो सारे egg में से ही निकलते हैं. आप देख सकते हो egg है, फिर ये nymph बना और nymph बन गया adult cockroach. So this is the life cycle of a cockroach. Most insects like grasshopper and cockroach have a life cycle that can be divided into three stages. कई सारे insects हैं जिसमें से grasshopper हो गया या cockroach हो गया, इनके जो life cycle है इसको three stages में develop means divide किया जा सकता है. जो पहला stage है ये है egg का stage. Second stage पे ये nymph बन जाते हैं और third stage पे ये adult बन जाते हैं. The nymph is white in color. Shortly after birth, it turns brown. Birth के कुछ समय बाद ये brown होने लगता है. Now let's move on to test your skills, children. Cross out the incorrect option. यहाँ पे जो गलत है उसे हमें cross करना है. If living things do not remember reproduce, their type will die. So yes, we will cross out remember. Similarly, children do the rest. Now the nymph resembles an adult. अब जो nymph है, जो cockroach का जो baby है वो अपने adult की तरह दिखता है. It undergoes a change and changes into an adult. वो adult बन जाता है कुछ समय बाद. Molting is a process of shedding the skin several times before growing into an adult. अब क्या है, ये cockroach अपने skin को shed करते हैं, कई बार shed करते हैं adult बनने से पहले. This process takes a few weeks. और इस प्रोसेस में काफ़ी हफ्ते लगते हैं और इस पूरे प्रोसेस को मोल्टिंग कहा जाता है. Next comes butterfly. A butterfly has four stages in its life cycle. तो cockroach की life cycle में three stages हैं, यहाँ butterfly के life cycle में आपको four stages मिलेंगे. So the first one is the adult butterfly lays egg on the underside of a leaf. अडल्ट बटरफ्लाई क्या करती है, लीफ के नीचे एक जो है एग दे देती है. नाउ अ वर्म लाइक कैटरपिलर कम्स आउट ऑफ ईच एग. वर्म जैसा एक कैटरपिलर जो है हर एक लीफ उस एग में से निकल के आता है. द कैटरपिलर ईट्स द लीफ ऑफ द प्लांट एंड ग्रोज. अभी कैटरपिलर क्या करता है, जिस प्लांट पे ग्रो करता है उसके लीव्स को खाता है और बड़ा होता है. इट गोज थ्रू मेनी स्टेजेस ऑफ मोल्टिंग. और ये कई सारे स्टेजेस को पार करता है मोल्टिंग के.
अब जो है इट देन स्पिन्स अ कुकून, अब ये क्या करता है, धीरे धीरे अपने बॉडी के चारों तरफ कुकून को डेवलप कर लेता है, एंड दिस स्टेज इज कॉल्ड प्यूपा चिल्सालिस. Now, the caterpillar goes through more changes into cocoon. अब cocoon में भी बहुत सारे changes आते हैं इसकी body में and comes out a butterfly. और धीरे धीरे इस cocoon में से butterfly निकल जाती है. तो आप देख सकते हो कि कैसे जो है cocoon में से एक जो है butterfly निकली है and this is your adult butterfly. So this is a life cycle of a butterfly. Now children, this was the chapter. Let's move on to flashback. Animals need to reproduce so that life on earth goes on. Animals reproduce by giving birth to young ones or by laying eggs. Animals that give birth to young ones and feed them with their own milk are called mammals. Several animals reproduce by laying eggs. Bahut sare mammals reproduce karte hain eggs le karke. जैसे कि बर्ड, फिश, इंसेक्ट, फ्रॉग, स्नेक एंड क्रोकोडाइल्स आर सम एनिमल्स दैट ले एग्स. सम इंसेक्ट्स लाइक बटरफ्लाई एंड हाउसफ्लाई हैव फोर स्टेजेस इन देयर लाइफ साइकल्स. सो नाउ चिल्ड्रन लेट्स मूव ऑन टू न्यू वर्ड्स. हियर द फर्स्ट वर्ड इज रिप्रोडक्शन. सो रिप्रोडक्शन इज द प्रोसेस बाय विच एनिमल्स प्रोड्यूस देयर यंग वंस. मैमल्स आर एनिमल्स दैट गिव बर्थ टू देयर यंग वंस एंड फीड देम विद देयर ओन मिल्क. Now, nymph is a small young one of a cockroach resembling the adult. Now, viviparous is an animal that gives birth to young babies. Naturally, let's move on to book exercise, which is here the A exercises. Tick the correct option. Which one of the following animal gives birth to its young one? कौन सा इनमें से एनिमल है जो अपने यंग वन को बर्थ देता है? क्या वो हैन है, डक है, फ्रॉग है या फिर मंकी? सो इट इज मंकी. बाकी सब क्या देते हैं? एग देते हैं. नाउ द सेकेंड वन इज लिजर्ड, टर्टल एंड स्नेक आर कॉल्ड. ये जो लिजर्ड, टर्टल और स्नेक है इन्हें क्या कहा जाता है? इन्हें रेप्टाइल्स कहा जाता है. सो लाइक दिस डू द रिस्क क्वेश्चंस योरसेल्फ चिल्ड्रेन. नाउ लेट्स मूव ऑन टू बी एक्सरसाइज विच इज फिल इन द ब्लैंक्स. इनसाइड द योग देयर इज a growing chick called embryo. The young tadpole grows into a frog. So do the rest of the questions children yourself. Now see exercises. Identify the following picture and write the name in the space. आपको इन पिक्चर्स को पहचानना है और यहाँ पे लिखना है. तो फर्स्ट पिक्चर इज ऑफ स्नेक. आइडेंटिफाई द रेस एंड राइट इट हियर. नेक्स्ट एक्सरसाइज इज डी एक्सरसाइज विच इज आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस. व्हाट आर द वेज बाय विच एनिमल्स कैन रिप्रोड्यूस? सो एनिमल्स कैन रिप्रोड्यूस बाय टू वेज. वन इज बाय गिविंग बर्थ and by laying eggs. So these are the two ways through which animals can reproduce. Now how do the birds take care of the young ones? So birds take care of the young ones by building us and a home for them, by protecting them from their enemies, by feeding them, by making them fly. So there are many other points that you can include here children. Now the rest two questions, question number 3 and 4, are your homework. Do them yourself. And with this we have completed the chapter children. I hope it's clear to you. You have to complete the exercises that is given to you as homework. I'll be waiting for you with a new video. Till then, stay tuned and thanks for watching.